Hello students, welcome to our video. In this video we are going to discuss about chapter number 2, sexual reproduction in flowering plants. The deleted portion of the 12th CBSE course I have already shared in the group. You can go through that particular topics as well as chapters. There is chapter number 1, 7, chapter 9, 14 and 16. These are the chapters, these have been removed from your course, right? Sexual reproduction in organisms, ये topic exactly mention नहीं किया गया है, लेकिन जो revised syllabus है, उसमें इन्होंने directly chapter 2 से mention किया है, sexual reproduction in flowering plants. तो, we are considering that, कि chapter 1 नहीं आएगा, chapter 2 से ही start करेंगे, okay? So here you can see that the heading is mentioned over here. Chapters named sexual reproduction in flowering plants. Moving on to the next slide. Okay, we all flowering plants are the categories of angiosperm. Okay, in angiosperm we have already studied about flowers. So, flowering plants may reproduction kaise hoga? पहली चीज़ तो ये concept heading से clear हो जाता है कि sexual reproduction की जब हम बात करेंगे तो इसका मतलब क्या है यहाँ पे सेक्सेस इन्वॉल्व होंगे ठीक है मेल और फीमेल गैमीट्स इन्वॉल्व होंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आफ्टर दैट फ्लावर फ्लावरिंग की बात हो रही है फ्लावर्स की बात हो रही है तो फ्लावर्स में आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होता है किसके थ्रू होता है पॉलन पॉलन ग्रेन्स के थ्रू होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन राइट सो यू हैव टू गो थ्रू दैट पर्टिकुलर थिंग ऑल्सो एंड the chapter is started from chapter page number 19 right so give it a reading and go through that thing here one diagram have been mentioned over here so in this diagram ye apne 9th class mein bhi study kiya hua hai 10th mein bhi padha hai and 8th mein bhi padha hai again we are repeating here these are the filaments these cylindrical like portions are the filaments And these are the anthers. जो ये bilobed structure है ये anther है ठीक है mentioned है Green color की जो ये leaf like structures होता है green color का जो पूरे flower को या bud को एक covering provide करता है ये क्या कहलाता है sepal. इसका collection, collection of sepals is known as calyx and collection of petals is known as corolla. You have already studied about these things in your class 11th. These are the filaments. They provide support to the anthers. And this is the main gynoecium portion, right? Ye filament aur anther to aapka androecium portion hota hai. Ye jo portion hai, ye aapka gynoecium portion hai. Yahan pe ovules located hote hai. This whole round portion is known as ovary. And this sticky end is known as stigma. Stigma पे ही pollen grains आगे stick करते हैं then this cylindrical portion is known as style right and यहाँ पे ये nectariferous area है जहाँ से nectars आपका produce होता है एक तरीके से और फिर ये upwards move करता है but main portion हमारे लिए anther filament and ovary ovule stigma and style है correct and these are the this is the reproductive structure of angiosperm and these are the reproductive organs moving to the next slide in this slide if you will go to the page number 20 and 21 of your NCERTs there is 2.2 heading mentioned pre-fertilization that is structure and events matlab fertilization se pehle कौन से इवेंट्स होते हैं या कैसा स्ट्रक्चर होता है प्री फर्टिलाइजेशन मतलब कि फिलामेंट से एंथर से पॉलन ग्रेन जब स्टिग्मा पे जाएगा उससे पहले की बात है ठीक है जाने तक क्या हो रहा है उसके बाद तो वो पॉलन ट्यूब जर्मिनेट करके जब नीचे ओवरी तक पहुंचेगा ओव्यूल से फ्यूजन करेगा एग से तब वो एक फ्यूजन होके गैमेट फॉर्म करेगा एक जायगोट फॉर्म करेगा दैट इज़ अनदर थिंग
बट उससे पहले प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट एंड पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट एंड फर्टिलाइजेशन बेसिक हम सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स में यही स्टडी करेंगे यहाँ पे, राइट? सो फर्स्ट हेडिंग कम्स इज फ्लोरिकल्चर. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय फ्लोरिकल्चर? फ्लोरिकल्चर इज द कल्टिवेशन ऑफ फ्लावर्स, ठीक है, जहाँ पे भी फ्लावरिंग प्लांट्स खूब सारा एक कमर्शियल पर्पज़ से कल्टिवेशन हो रही होगी. हम आपके गार्डन की बात नहीं कर रहे हैं, कमर्शियल पर्पज़ की बात कर रहे हैं. जहाँ पे भी कमर्शियल पर्पज़ से फ्लावर्स का कल्टिवेशन किया जा रहा होगा, दैट पर्टिकुलर थिंग इज नो दैट पर्टिकुलर प्रोसेस या कल्चर इज नोन एज फ्लोरिकल्चर. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट, दे आर सेवरल हार्मोनल एंड स्ट्रक्चरल चेंजेस आर इनिशिएटेड विच लीड टू डिफ्रेंशिएशन एंड डेवलपमेंट ऑफ फ्लोरल प्रीमोर्डियम, राइट? इसको आप सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन से अगर हम रिलेट करें, जो हमने पढ़ा नहीं है, कोर्स से रिमूव कर दिया गया है, तो ह्यूमन्स में जब क्लास टेंथ में आपने पढ़ा होगा कि ह्यूमन्स में जब भी सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इनिशिएट होता है तो सम चेंजेस, हार्मोनल चेंजेस एंड स्ट्रक्चरल चेंजेस अकर इन ह्यूमन बॉडी, राइट? सपोज दैट फॉर एग्जाम्पल वेन वी टॉक अबाउट फीमेल्स, देर इज़ अ ग्रोथ ऑफ हेयर्स, प्यूबिक हेयर्स इन मेल्स एंड फीमेल्स बोथ, एज वेल एज अंडर आर्म हेयर्स ग्रोज एंड द बॉडी स्ट्रक्चर चेंजेस, द वॉइस ऑफ द मेल एंड फीमेल गेट्स डिफ्रेंशिएटेड, हाई पिच एंड लो पिच काइंड ऑफ थिंग एंड द ब्रेस्ट डेवलपमेंट एक्सेट्रा. तो ये सब एक हार्मोनल चेंजेस होते हैं, ओवम का सिक्रीशन है या स्पर्म का सिक्रीशन है, प्रोडक्शन है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट हो जाता है. तो ये आपका मेल एंड फीमेल बॉडी पे है. उसी तरह जब सेक्सुअल गैमीट, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, सेक्सस फॉर्म होने हैं और मेल और फीमेल गैमीट फॉर्म होना है, तो यहाँ पे भी कोई ना कोई हार्मोनल चेंजेस, ठीक है, सेवरल हार्मोनल चेंजेस एंड स्ट्रक्चरल चेंजेस. स्ट्रक्चर चेंज होगा क्योंकि जो बड है, एंथर है, स्टिग्मा है, वो ग्रो करेगा ना, ग्रो करेगा तभी उसमें कुछ फर्दर मॉडिफिकेशंस होंगे, फर्दर प्रोसेस के लिए वो अपने आप को प्रिपेयर करेगा, रिप्रोडक्शन के लिए वो अपने आप को प्रिपेयर करेगा फॉर फर्टिलाइजेशन काइंड ऑफ प्रोसेस, इट विल प्रिपेयर इट्सेल्फ. सो उससे होता क्या है कि जब ये चेंजेस इनिशिएट होते हैं, दे लीड टू फॉर्मेशन ऑफ एंड डिफरेंशिएशन एंड डेवलपमेंट ऑफ फ्लोरल प्रीमोर्डियम. फ्लोरल फ्लावर, फ्लोरल एक्सेस आपने पढ़ा हुआ है, लास्ट ईयर पढ़ाया है, 11th क्लास में आपने पढ़ा होगा. फ्लोरल फ्लोरल एक्सेस जो फ्लो फ्लावर का एक एक्सेस होता है, जैसे यहाँ पे आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये फ्लोरल एक्सेस है, ठीक है. तो डेवलपमेंट ऑफ फ्लोरल प्रीमोर्डियम टेक्स प्लेस. What do you mean by primordium? An organ in its earliest stage of development and the foundation of subsequent development. तो ये आपका फ्लोरल प्रीमोर्डियम है. अच्छा, जो फ्लोरल एक्सेस हैं वो कई टाइप के होते थे, ठीक है, एक्साइल था, इस टाइप से आपके कई सारे स्ट्रक्चर्स हैं. तो ओवरी फ्लोरल प्रीमोर्डियम एक तरीके से इनिशियल ऑर्गन होता है जहाँ पे फ्लावर का डेवलपमेंट की फाउंडेशन स्टेज है, यहीं से डेवलपमेंट स्टार्ट होगा. और दूसरी चीज़ क्या है कि ये आप जब कोई भी फ्लावर का बेस कट करेंगे, बहुत अच्छा एग्जांपल होता है हिबिस्कस. हिबिस्कस का जब ओवरी वाला पोर्शन आप, मैं वर्टिकली कट करने की बात नहीं कर रही हूँ, आप जब, व्हेन यू विल कट दैट ओवरी पोर्शन हॉरिजॉन्टली, देन यू विल ईजिली ऑब्जर्व दिस प्रीमोर्डियम, राइट? सो दिस इज द प्रीमोर्डियम. What do you understand by inflorescence? Inflorescence भी आपने arrangement of flower on an axis is known as inflorescence. ठीक है, तो फ्लावर का arrangement कैसे होगा, फ्लावर बर्ड्स का arrangement कैसे होता है, तो inflorescence are formed which bear the floral buds then the flowers. तो inflorescence, तो flower कैसे arrange होगा भाई, एक ही axis पे, जैसे rose होता है एक axis पे एक flower होता है, कई बार branches में पूरे flowers होते हैं, तो वो formation जो है वो प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट में आता है कि फ्लावर का एक्सेस पहले डिसाइड हो जाएगा कहाँ पे वो फ्लावर होगा, फ्लोरल बर्ड्स कहाँ पे फॉर्म होंगी, उसके बाद वो फ्लावर खिलेगा. फ्लावर, फ्लोरल बर्ड्स हो गए तो फ्लावर आएगा, मतलब बर्ड से फ्लावर बनेगा, ठीक है. नाउ इन द फ्लावर
द मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स सच एज एंड्रोशियम आपको ऑलरेडी डिस्कस्ड है. एंड्रोशियम इज द मेल स्ट्रक्चर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर एंड गाइनोशियम इज द फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर. ठीक है, तो ये जब फ्लावर डेवलप होता है या फ्लावर खिल जाता है पूरा, तो वहाँ पे मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स सच एज मेल का एंड्रोशियम एंड फीमेल का गाइनोशियम ईजिली विजिबल हो जाता है. इसको देखने के लिए आप नेक्स्ट जो पहले वीडियो थी इसमें आप देख सकते हैं इस स्लाइड में कि ये जो आपका एंड्रोशियम पोर्शन है, ये देखिए जब ये फ्लावर पूरा खिल गया है तो एंड्रोशियम पोर्शन एज वेल एज दिस गाइनोशियम पोर्शन, दीज ऑल पोर्शंस आर ईजिली विजिबल ओवर हेयर, राइट. सो द डेवलपमेंट ऑफ एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम टेक्स प्लेस. दिस इवेंट्स कम्स अंडर प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स. नाउ अब तक आपने डिस्कस किया कि क्या इवेंट्स होते हैं, ठीक है. जब हेडिंग पेज नंबर 21 आप ओपन करेंगे तो हेडिंग 2.2.1 स्टेमिन माइक्रोस्पोरेंजिया एंड पॉलन ग्रेन आपको एक हेडिंग मिलेगी. यहाँ पे क्या हमें डिस्कस करना है कि ये जो आपका डायग्राम है इसमें है क्या, ठीक है. ये टिपिकल स्टेमिन का डायग्राम है, ठीक है. ये टिपिकल स्टेमिन का डायग्राम है और यहाँ पे आप इजीली देख सकते हैं कि ये एंथर है, राइट. टिपिकल स्टेमिन का डायग्राम है और ये क्या है, एंथर. और ये जो एंथर है, पॉलन सैक का डायग्राम इसमें अभी थोड़ा सा नहीं दिख रहा है क्योंकि जब ये स्टेमिन का डायग्राम हम डिस्कस कर रहे हैं तो स्टेमिन में अभी पॉलन ग्रेन की ज़रूरत नहीं है. तो ये उधर का डायग्राम एरो, यू कैन सी दिस एरो, ठीक है, उधर है डायग्राम. तो नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिख जाएगा. दिस इज एंथर एंड दिस पर्टिकुलर सिलेंड्रिकल लाइक पोर्शन इज नोन एज फिलामेंट स्टॉक. ओके, दिस इज एंथर. ये एंथर का आपका एक सेक्शन है. तो आप जब बहुत माइन्यूटली या माइक्रोस्कोपिकली ऑब्जर्व करेंगे तो आपको इस टाइप का स्ट्रक्चर दिखेगा. अच्छा, टिपिकल स्टेमन क्या कंसिस्ट करता है, क्या क्या होता है स्टेमन में. द लॉन्ग सिलेंडर स्टॉक कॉल्ड द फिलामेंट. जो लॉन्ग सिलेंड्रिकल स्टॉक है ये आपका फिलामेंट कहलाता है. द टर्मिनल बाइलोब्ड स्ट्रक्चर. बाइलोब्ड क्यों, टू है. देखिए यहाँ पे भी ये बाइलोब्ड है, एक लोब और दो लोब, ठीक है. ये बाइलोब्ड स्ट्रक्चर है तो यहाँ पे भी ये बाइलोब्ड स्ट्रक्चर है, ठीक है. द टर्मिनल बाइलोब्ड स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एंथर. मोनोथिकस हिबिस्कस और डायथिकस ब्रिंजल ये क्या है, एग्जाम्पल्स हैं. इन सब में ये पाया जाता है, ठीक है. इस सब में आपको अच्छे से इजीली आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये कैसा दिखता है, ठीक है. एंड द प्रॉक्सिमल एंड ऑफ द फिलामेंट इज अटैच टू थैलमस और द पेटल ऑफ द फ्लावर. और जो ये आपका प्रॉक्सिमल एंड है, ये वाला जो एंड है ये आपका थैलमस या फिर पेटल. कई बार ये पेटल से अरेंज होता है, जैसे लिली के फ्लावर्स में आप देखेंगे तो ये पेटल से अरेंज होता है, लेकिन कई जगह पे थैलमस से अरेंज होता है. थैलमस मतलब ओवरी, जो ओवरी वाला पोर्शन है नीचे, तो उसके ऊपर का जो पोर्शन होता है वहाँ पे ये अटैच होता है. द नंबर एंड लेंथ ऑफ स्टेमन्स जो होती है वो बहुत वेरी करती है. ज़रूरी नहीं है कि कितनी हो, कुछ में पाँच भी हो सकती है, कुछ में पाँच से ज़्यादा हो. हिबिस्कस में बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन लिली में या जो पेंटामेरस फ्लावर्स होते हैं जिसमें पाँच पंखुड़ियाँ होती हैं या फाइव पेटल्स होती हैं, उसमें फाइव, कई बार फाइव ही एंथर्स पाए जाते हैं, ये फाइव ही फिलामेंट पाए जाते हैं. और फिलामेंट उतने होंगे तो बायलोब्ड स्ट्रक्चर है. अगर वन एंथर एक बायलोब्ड स्ट्रक्चर की बात करें तो फाइव ही एंथर होंगे उसमें, करेक्ट. इट वेरीज फ्रॉम फ्लावर्स टू फ्लावर. सो अब अगर आप इसको करेक्ट करेंगे, अरेंज करेंगे स्लाइड पे और फिर आप देखेंगे तो वेरिएशन आपको इजीली दिख जाएगा कि एंथर में कितना वेरिएशन होता है, ठीक है. इसको देखने के लिए आपको किसकी ज़रूरत होगी, माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होगी. यू विल बी इन नीड ऑफ अ माइक्रोस्कोप टू स्टडी दिस पर्टिकुलर एंथर्स स्ट्रक्चर, राइट. यू कैन गो थ्रू योर पेज नंबर 21 फॉर फर्दर रीडिंग्स ऑफ फर्दर पॉइंट्स एंड कुछ पॉइंट्स वहीं से आपको रिलेट करके हम यहाँ बता देंगे. द प्रॉक्सिमल एंड ऑफ द फिलामेंट इज अटैच टू द थैलमस और द पेटल ऑफ द फ्लावर.
चेक टर्मिनोलॉजी, टर्मिनोलॉजी आप चेक कर लेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे थैलमस क्या है और पेटल क्या है। थैलमस आपको बता दिया है जो राउंड ओवरी के ऊपर स्ट्रक्चर होता है, और कितने टाइप के थैलमस होते हैं ये क्लास 11th में आपने ऑलरेडी पढ़ा है। द नंबर एंड लेंथ ऑफ द स्टेमेंस में वेरी, तो ये डिपेंडिंग ऑन फ्लावर होगा, स्टेमेन की लेंथ वेरी करेगी। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर है एंजियोस्पर्म एंथर का। ये एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म आपके प्लांट किंगडम की कैटेगरीज हैं, ठीक है। थाइलोफाइट, ब्रायोफाइट, टाइटोफाइट, जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म। तो लास्ट कैटेगरी है फुल्ली डेवलप्ड फ्लावर्स होते हैं। प्लांट फुल्ली डिफरेंशिएटेड होता है इनटू रूट, फ्रूट, रूट, रूट शूट एंड स्टेम सिस्टम में डिफरेंशिएटेड होता है। तो उसका जो फ्लावर होता है वो भी बहुत डिफरेंशिएटेड होता है, ठीक है। तो ये एंथर जो है ये एंजियोस्पर्म फ्लावर का एंथर है। डायथीकस होता है, डायथीकस मतलब क्या है, एंथर इज बायलोब्ड। बायलोब्ड मतलब दो पार्ट में होगा, जैसे ये एंथर है, ये देखिए ये यहाँ से बायलोब्ड स्ट्रक्चर है और ये यहाँ से बायलोब्ड स्ट्रक्चर है, ठीक है। द लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव रन्स लेंथ वाइज सेपरेटिंग द थीका, ठीक है। तो जो लॉन्गिट्यूडनल रन होता है, ये लॉन्गिट्यूडनल रन होता है, ये टू थीका में डिवाइड करता हुआ चला जाता है इसको। और ये जो इसमें डॉटेड येलोइश ड्रॉप लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है स्मॉल स्मॉल सा, ये आपके क्या होते हैं, पॉलन ग्रेन्स हैं। तो ये पूरा एंथर है, रेड कलर का जो पूरा है ये पूरा एंथर कहलाता है, ये फिलामेंट है। लेकिन जब ये माइक्रोस्पोरेंजिया है, ये एक जगह एस कर लीजिएगा, माइक्रोस्पोरेंजियम है, माइक्रोस्पोरेंजियम इज द, इट इज लोकेटेड एट द कॉर्नर्स एंड द फोर साइडेड टेट्रागोनल स्ट्रक्चर कंसिस्टिंग ऑफ फोर माइक्रोस्पोरेंजियम। तो ये जो सिलेंड्रिकल कवरिंग है जो पॉलन ग्रेन को एक कवरिंग प्रोवाइड कर रहा है, इसको कहते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम। और इसलिए कहते हैं क्योंकि देखिए जैसे आपने स्पोर्स पढ़े होंगे, स्पोर्स होते हैं उसके अंदर क्या होते हैं, छोटे छोटे स्पोरेंजिया जो होता है उसके अंदर छोटे छोटे स्पोर्स अरेंज होते हैं, ठीक। उसी तरह यहाँ पे माइक्रोस्पोरेंजियम में स्मॉल स्मॉल अमाउंट्स में पॉलन ग्रेन्स अरेंज्ड हैं, ठीक है। और ये लोकेटेड होता है कॉर्नर्स में एकदम करेक्ट। अब ये यहाँ पे आप ब्रॉडर स्ट्रक्चर देख सकते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ एन एंथर। तो ये ट्रांसवर्स सेक्शन है, ये सेक्शन जब आप कट करेंगे तो ये माइक्रोस्पोरेंजिया हो जाएगा, उसी को ये पॉलन सैक भी है क्योंकि पॉलन कवरिंग है। फिर ये पूरा तो एंथर है ही, ठीक है। जैसे ये पूरा एंथर है, बायलोब्ड स्ट्रक्चर इसीलिए बताया गया है क्योंकि ये बायलोब्ड इस तरह टू पार्ट्स में दिखता है। एंड दीज आर द डॉटेड स्ट्रक्चर विच आर स्टोर्ड अंडर इन द एंथर आर नोन एज पॉलन ग्रेन्स एंड दीज सिलेंड्रिकल लाइक स्ट्रक्चर ग्रीन कलर स्ट्रक्चर इज नोन एज फिलामेंट। आई होप द पॉइंट्स आर अ बिट क्लियर। ये भी एक डायग्राम है, एक रफ डायग्राम है, यू कैन गो थ्रू दिस पर्टिकुलर डायग्राम। ये फिलामेंट का एक आपका सिलेंड्रिकल पोर्शन जो आपको एक होल्ड प्रोवाइड करता है इसको, ठीक है। दिस इज अ पॉइंट ऑफ विच एंथर स्प्लिट्स इंटू रिलीज द पॉलन, ठीक है। तो यहाँ से एंथर टूट जाता है और पॉलन ग्रेन्स रिलीज हो जाते हैं। ये पॉलन सैक है, ये एपिडर्मिस है, ये आपका पॉलन ग्रेन्स है, ये पॉलन ग्रेन्स है डॉटेड स्ट्रक्चर, ठीक है। और ये पॉलन ग्रेन के बाहर जो ये पॉलन मदर सेल है, ठीक है, ये पॉलन मदर सेल्स हैं जो डिप्लॉयड कंडीशन में प्रेजेंट है, उसके बाहर की जो कवरिंग कहलाती है ये कहलाती है टेपेटम। टेपेटम एक कवरिंग है जो इनर मोस्ट वॉल लेयर स्ट्रक्चर होती है। जब आप पेज पे पढ़ेंगे पेज 21 पे तो आपको मिल जाएगा, ये आपकी कवरिंग होती है, इनर मोस्ट लेयर है और ये इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। वहीं जो सबसे बाहर वाली लेयर है एपिडर्मिस, एपिडर्मिस इज जनरली द आउटर मोस्ट लेयर, ठीक है। और उसके बाद एंडोथीशियम प्रेजेंट होता है, देन मिडिल लेयर्स होती हैं, देन टेपेटम इज प्रेजेंट, फिर ये फाइब्रस लेयर्स तो ये बीच में प्रेजेंट है ही। अच्छा, इसका काम क्या होता है टेपेटम का, टेपेटम वर्क्स एज द नरिशमेंट प्रोवाइडर, इट नरिशेज द डेवलपिंग पॉलन ग्रेन्स। पॉलन ग्रेन्स को भी नरिशमेंट की ज़रूरत होती है, तो ये नरिशमेंट प्रोवाइड करने का काम टेपेटम और इन लेयर्स का होता है, राइट। सेल्स ऑफ द टेपेटम पजेस डेंस साइटोप्लाज्म एंड जनरली हैव मोर देन वन न्यूक्लियस। और ये जो टेपेटम है, इन टेपेटम में कई सारी सेल्स होती हैं, ठीक है। इन सेल्स में जो न्यूक्लियस होते हैं
उनमें एक से ज़्यादा ही न्यूक्लियस पाया जाता है, और जो साइटोप्लाज्म होता है वो बहुत डेंस होता है, डेंस बहुत ज़्यादा डेंस होगा, और डेंस होगा इसीलिए इसको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा और तभी ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर पाएगा। ये स्ट्रक्चर ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड। एंड पॉलन मदर सेल, ये जो पॉलन मदर सेल हैं ये डिप्लॉयड कंडीशन में होती है, डिप्लॉयड की कंडीशन होती है टू एन की कंडीशन, और जब ये पॉलन मदर सेल मियोसिस, मियोसिस इज अ टाइप ऑफ सेल डिवीजन, सेल डिवीजन के थ्रू होता है, तो टेट्राड पॉलन, टेट्राड ऑफ पॉलन फॉर्म होता है, एंड देन इट सेपरेट्स एंड फॉर्म्स फोर पॉलन ग्रेन्स। ठीक है, तो मियोसिस में चार डॉटर सेल्स वैसे ही बनती हैं, डिप्लॉयड से टू एन डिप्लॉयड कंडीशन से, मतलब टू एन की कंडीशन से आप डिवाइड कर देंगे तो हाफ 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 एन में डिवाइड हो जाता है, तो फोर सेल्स बन जाएंगी। उसी तरह अगर माइटोसिस की बात होती है तो टू सेल्स में डिफ्यूजन होता है, राइट। दिस इज़ द टीएस ऑफ एंथर, और ये जो आपका डायग्राम है ये आपके एनसीईआरटी बुक में भी मिल जाएगा, एनसीईआरटी का एग्जैक्ट डायग्राम है ये, सो यू कैन ईजिली को रिलेट विद दिस डायग्राम एंड यू कैन ईजिली गो थ्रू दिस पर्टिकुलर थिंग। एंड दिस डायग्राम कंसिस्ट ऑफ ए आर ट्रांसवर्स सेक्शन, इसमें मैंशन नहीं किया है, आप बुक भी कंसल्ट करते रहिएगा, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ यंग एंथर, ये जो यंग एंथर बनता है उसका ये ट्रांसवर्स सेक्शन है, और ये जो है ये एनलार्ज व्यू है माइक्रोस्पोरेंजियम का, जिसमें सारी बॉल्स जो हैं वो क्लियरली दिख रही हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पहले हम इसको डिस्कस कर लेते हैं, ये तो हम अभी यहाँ पे ही आ जाएंगे। ओके, मिडिल लेयर, ये मिडिल लेयर है, ये टेपिटम है, टेपिटम के बारे में अभी डिस्कस किया, ये स्पोरेंजियस टिश्यूज़ होते हैं, इसी में पॉलन ग्रेन्स प्रेजेंट होते हैं, फिर ये एंडोथीशियम है, आउटर लेयर इज एंडो एपिडर्मिस, एंड देन दीज आर द कनेक्टिव टिश्यू, ये कनेक्टिव टिश्यू कौन है, वही फिलामेंट है जो इसको पूरा एक बेस प्रोवाइड कर रहा है, राइट। दिस इज़ द एपिथीलियम आउटरमोस्ट लेयर, देन एंडोथीशियम दिस वन लेयर, देन मिडिल लेयर, ये मिडिल लेयर है, देन टेपिटम, और ये टेपिटम में कई सारे न्यूक्लियस हैं, ठीक है, और देन माइक्रोस्पोर मदर सेल, माइक्रोस्पोर मदर सेल ही डिवाइड कर रही थी फोर टू एंड डिप्लॉयड से आपकी हैप्लॉयड की कंडीशन में, ठीक है, एन हाँ एन बाई टू की कंडीशन में। सो टीएस ऑफ एंथर की जब बात कर रहे हैं तो डायग्राम हमने अभी ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, डायथीकस मतलब बायलोब्ड स्ट्रक्चर होता है, क्लियर हो गया होगा। द एंथर इज़ अ फोर साइडेड टेट्रागोनल स्ट्रक्चर, फोर माइक्रोस्पोरेंजिया लोकेटेड एट द कॉर्नर्स, ठीक है, तो फोर माइक्रोस्पोरेंजिया लोकेटेड थे कॉर्नर में, देखिए आपने, टू इन ईच लोब, ठीक है, और दो हैं लोकेटेड ईच लोब में, तो इसको अगर आप देखना चाहें इसमें तो देखिए ये माइक्रोस्पोरेंजिया है, ठीक है, ये माइक्रोस्पोरेंजिया है और टू इन ईच रो, एक ईच रो में लोकेटेड है, ठीक। द स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम क्या है, इन टीएस ट्रांसवर सेक्शन में अ टिपिकल माइक्रोस्पोरेंजियम अपीयर सर्कुलर इन आउटलाइन, और एक माइक्रोस्पोरेंजियम कैसा दिखता है, सर्कुलर, अभी आपने देखा राउंड कलर के फोर स्ट्रक्चर्स के, इट इज़ जनरली सराउंडेड बाय फोर वॉल लेयर्स नोन एज एपिडर्मिस, एंडोथीशियम, मिडिल लेयर एंड टेपिडम, ये अब तक याद हो गया होगा आपको, एपिडर्मिस, एंडोथीशियम, मिडिल लेयर्स एंड टेपिटम, राइट। इससे ज़्यादा पॉइंट्स आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, इन्हीं का नोट्स आप प्रिपेयर करेंगे। द आउटर थ्री लेयर्स वॉल लेयर्स परफॉर्म द फंक्शन ऑफ प्रोटेक्शन एंड हेल्प इन डहेसेंस ऑफ एंथर टू रिलीज पॉलन, और ये जो तीन लेयर्स होती हैं आउटर लेयर्स, ठीक है, यही मेजर रोल प्ले करती हैं इसका प्रोटेक्शन करने में, आपको बताया, नरिशमेंट प्रोवाइड करता है टेपिटम, और फिर उसके बाद एंथर का, एंथर के टूटने और पॉलन ग्रेन के रिलीज से, ठीक है, जैसे ये तीनों लेयर्स हैं तो इनका टूटना और फिर पॉलन ग्रेन का रिलीज होना, ये इसी पे डिपेंडेंट होगा, आउटर थ्री लेयर्स पे। इनर मोस्ट जो वॉल लेयर होती है वो टेपिटम होती है, टेपिटम का वर्क बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, टेपिटम का काम क्या होता है, नरिशमेंट, जैसे ह्यूमन बींग्स में प्लेसेंटल मेम्ब्रेन होती है और प्लेसेंटल मेम्ब्रेन का वर्क होता है टू प्रोवाइड नरिशमेंट टू द डेवलपिंग पॉलन ग्रेन्स, जिस तरह पॉलन ग्रेन्स, डेवलपिंग पॉलन ग्रेन्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करने का काम होता है टेपिटम का, उसी तरह प्लेसेंटल, यहाँ पे टेपिटम प्रोवाइड करता है, वहाँ प्लेसेंटल मेम्ब्रेन होती है जो आपका न्यू डेवलपिंग बेबी होता है या जायगोट होता है उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करने का काम करता है। सेल्स ऑफ द टेपिटम पजेसेस डेंस साइटोप्लाज्म एंड जनरली हैव मोर देन वन न्यूक्लियस,
ठीक है, ये आप एनसीईआरटी में भी सेम लाइन आपको मिल जाएगी, न्यूक्लियस डिवाइड्स विदाउट साइटोप्लाज्मिक डिवीजन पॉलीप्लॉइडी। ठीक है, और जो न्यूक्लियस होता है वो कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस दो प्रोसेस होते हैं, लास्ट ईयर में आपने पढ़ा होगा। तो कैरियोकाइनेसिस यहाँ पे होता है, न्यूक्लियस डिवीजन होगा लेकिन साइटोकाइनेसिस नहीं होगा, साइटोप्लाज्मिक डिवीजन नहीं होगा। और जब साइटोप्लाज्मिक डिवीजन नहीं होगा तो सेल में न्यूक्लियस ज़्यादा हो जाएंगे बजाय सेल डिवाइड होने के। सेल डिवाइड नहीं हो रही है, सिर्फ न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है। और ये पर्टिकुलर कंडीशन जिसमें न्यूक्लियस डिवाइड्स विदाउट साइटोप्लाज्मिक डिवीजन, दिस इज नोन एज पॉलीप्लॉइडी। टिल ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ एंथर, आई होप द थिंग्स आर क्लियर। सो ये आपका माइक्रो स्पोरोजेनेसिस एक प्रोसेस है। ये क्या है, इसमें छोटा सा प्रोसेस है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। ये स्ट्रक्चर आपको दिखा है मेच्योर डिहाइसिस्ड एंथर का। तो जो एंथर जब डेवलप हो जाता है, पॉलन ग्रेन डेवलप हो गया, पॉलन ग्रेन डेवलप होने के बाद पॉलन ग्रेन मेच्योर हो गया, तो वो कैसे रिलीज होगा एनवायरनमेंट में। तो ये अपने आप, ये जो तीनों लेयर्स थी अभी आपने पढ़ा था, ये तीनों लेयर्स आपस में ब्रेक होना शुरू हो जाती हैं अपने आप। ठीक है, जिस तरह फ्लावर मिच्योर होता है, मिच्योर होने के बाद अपने आप डाई करता है, उसी तरह ये अपने आप डहसेंस मतलब कि टूटना, ब्रेक होना, डिग्रेडेट होना, ये होना शुरू हो जाता है। और ये जो पॉलन ग्रेन्स हैं, ये देखिए ये इतने सारे पॉलन ग्रेन्स हैं, ये रिलीज होना शुरू हो जाते हैं। वेन द एंथर इज़ यंग, वेन द एंथर इज यंग, अ ग्रुप ऑफ कॉम्पैक्टली अरेंज होमोजीनियस सेल्स, होमोजीनियस मतलब जो एक जैसे सेल्स हो, ठीक है, द स्पोरेंजियस टिश्यू ऑक्यूपाइज द सेंटर ऑफ द माइक्रोस्पोरेंजियम। और यहाँ पे स्पोरेंजियस टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं जो सेंटर में होते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम में। और ये जो एंथर होता है, पहले इसमें तो कॉम्पैक्टली अरेंज होती हैं सारी सेल्स, उसके बाद द सेल्स ऑफ द माइक्रोस्पोरोजिनस टिश्यू अंडरगो मियोटिक डिवीजन टू फॉर्म माइक्रोस्पोर टेट्राड्स और हैप्लॉइडी। अभी आपने पढ़ लिया था पहले कि माइक्रोस्पोरेंजियस टिश्यू जो होता है उसमें मियोटिक डिवीजन हो जाता है और उसमें टेट्रास फॉर्म हो जाते हैं। तो होता कैसे है, ये इस फ्लो चार्ट से आप देख सकते हैं। पोटेंशियल पॉलन एंड पोटेंशियल माइक्रोस्पोर मदर सेल, ये स्टार्टिंग स्टेज है। सेल्स ऑफ स्पोरेंजियस टिश्यू ये जाते हैं, अंडरगो करते हैं किसमें, मियोसिस, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस प्रोसेस है, मियोसिस वो सेल डिवीजन का प्रोसेस है। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस के बाद होता क्या है, ये टुगेदर रहते हैं, रहते तो साथ में, लेकिन होता क्या है, इसमें माइक्रोस्पोर टेट्रा जब फॉर्म करेगा तो फोर सेल हैप्लॉइड बन जाएंगी, राइट, चार सेल हैप्लॉइड कंडीशन की बन जाएंगी। और ये सेल होने के बाद क्या हो जाएगा, एंथर जो होगा वो मेच्योर हो जाएगा, फिर यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो जाता है और फिर ये डिसोसिएट हो जाता है, राइट। और यहाँ पे माइक्रोस्पोर टेट्राड में बन क्या रहा है, पॉलन ग्रेन। और पॉलन ग्रेन जब बन जाता है तो उस कंडीशन में एंथर मेच्योर हो जाता है, तभी एंथर मेच्योर हो जाए तो पॉलन ग्रेन मतलब प्रोड्यूस हो गया, उसका काम खत्म हो गया, देन डिहाइड्रेशन होगा और ये डिसोसिएट कर जाएगा और टेट्राड सेल्स सेपरेट, और जितने भी टेट्राड सेल्स बनते हैं वो आपस में बिल्कुल सेपरेट हो जाते हैं। ये पूरा प्रोसेस ये फ्लो चार्ट के साथ आप ऐसे ही ड्रॉ कर लीजिए, और इसकी वर्डिंग्स जो हैं आपको वो आपको अपने एनसीईआरटी में मिल जाएंगी। द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोस्पोर्स फ्रॉम अ पॉलन मदर सेल दैट इज नोन एज पीएमसी, पॉलन मदर सेल थ्रू मियोसिस इज नोन एज माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। ठीक है, द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोस्पोर्स फ्रॉम पॉलन मदर सेल, पॉलन मदर सेल मतलब पीएमसी, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में यूज होता है, विद थ्रू द प्रोसेस ऑफ मियोसिस इज नोन एज माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। करेक्ट, आई होप द थिंग्स आर क्लियर। एंड इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन, एंड प्लीज गो थ्रू द थ्योरी पोर्शन एज वेल एज द डायग्राम पोर्शन इन योर एनसीईआरटी बुक्स, एंड फर्दर थिंग्स वट एवर थिंग्स कंप्राइजेज ऑफ एग्जाम इन टाइम एंड अदर थिंग्स ऑफ दिस पर्टिकुलर डायग्राम्स वी विल बी डिस्कसिंग इन द नेक्स्ट वीडियो, एंड काइंडली स्टार्ट प्रिपेयरिंग योर नोट्स साइमल्टेनियसली एंड with respective of diagram, right, do draw the diagram of young anther, that anther and microsporangium, and the diagrammatic representation of that particular typical stamen, as well as three dimensional cut section of an anther, and flower ka diagram draw karne ki zarurat hai nahi aapko, because jo
लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ प्लानर का डायग्राम है वो ऑलरेडी आपने इससे पहले की कई सारी क्लासेस में बनाया हुआ है, बट डू प्रैक्टिस इट. ओके, एंड वी विल बी डिस्कसिंग फर्दर थिंग्स इन द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू क्लास.